बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है गुज़ैब इकबाल और आप देख रहे हैं गुल इलेक्ट्रिक। आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप जूसर को या ब्लेंडर जिसे कहते हैं उसे आप खुद किस तरह ठीक कर सकते हैं और उसके बटन रिप्लेस किस तरह कर सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें और साथ में दिए गए बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दें ताकि मज़ीद नई आने वाली अपडेट्स आप तक पहुंचते रहें। और अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो उसे लाइक करें और शेयर करना ना भूलें। और इससे पहले मैंने सीरीज़ टेस्ट लैम्प बोर्ड वाली वीडियो बनाई थी, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से देख सकते हैं। और उसके साथ ही वॉशिंग मशीन के बेरिंग किस तरह तब्दील करते हैं और उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वो भी देख सकते हैं। चलिए तो अपनी वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं कि जूसर को खुद किस तरह ठीक कर सकते हैं। हमने ये चेक करेंगे कि ये इसमें क्या मसला है अपना। ये सीरीज़ टेस्ट लैम्प बोर्ड है अपना, ये पिछली वीडियो में मैंने बनाया था, आप नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से देख सकते हैं कि सीरीज़ टेस्ट लैम्प बोर्ड कैसे बनाते हैं। तो ये मैं स्विच ऑन करूँगा, ये बटन से काम नहीं कर रहा, ये बल्कि डायरेक्ट चल रहा है, ना ही बटन से बंद हो रहा है, बल्कि डायरेक्ट चल रहा है। इसे हम खोल के देखते हैं कि इसमें क्या मसला है। ये 4 मुंह वाला पेचकस लेना है आपने, इसे फिलिप टाइप भी कहते हैं। इसके ऑलमोस्ट 3 पेच लगे हुए हैं, वो हमने खोल लेने। और इसे अलग कर लेना, ठीक है। और ये देखें, ये जो है ये जला हुआ है, इसे हमने ये इसलिए ये डायरेक्ट कर रहा है, वो बंद नहीं हो रहा था, इसे हमने अलग कर लेना, बाहर निकाल लेना। ये आपको बाज़ार से मिल जाएंगे, तकरीबन ये आपको 150 रुपीज़ में मिल जाएंगे, ठीक है। तो हम इसे इसकी जो वायर है अपनी उससे अलग कर लेते हैं। इसकी वायर जो है ये हम अलग कर लेते हैं। ये भी तो फ़िलहाल मैं इसमें काट रहा हूँ। ये इसके बटन हैं अपने, ये बाज़ार से आपको 150 रुपये के मिल जाएंगे। ये लेके आके इसके पेच टाइट करने के लिए इसके पेच अच्छी तरह टाइट कर देने। चलो ये बटन लग गए, ठीक है। अब इसे सोल्डरिंग कर देते हैं। ये जो वायर है पड़ी ये नीचे वाले टर्मिनल पे लगानी है, आप इसे छील कर भी लगा सकते हैं अगर आपके पास सोल्डरिंग नहीं है। एक वायर को यहाँ पर लगा दें, इनमें से एक को किसी में भी लगा दें। चलो सोल्डरिंग करने के बाद इसका जो है बॉक्स वो पे फिट कर दें। इसे पहले सीरीज़ पर चला के देखते हैं। स्विच पर है,
ये सीरीज़ टेस्ट लैम्प बोर्ड हमने पिछली वीडियो में बनाया था, पहले उस पर चेक करना है। आप वो नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ से देख सकते हैं और वो बना सकते हैं। ठीक है, ये बटन काम कर रहे हैं। इस तरह आप अपनी घर की जूसर या ब्लेंडर जिसे कहते हैं उसे आप ठीक कर सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करें और शेयर भी कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।